अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं वज़न पर इकबाल चैनल मोबाइल रिपेयरिंग के साथ आप हमारी वीडियोस लाइक करें और शेयर करें। आज जो हम वीडियोस लाए हैं ये है हमारे पास टेलीनॉर का मोबाइल। इसको जो है चार्जिंग प्रॉब्लम का मसला है, तो ये इसका सर्किट है। तो ये हम इसकी चार्जिंग ठीक करने जा रहे हैं। ये चार्जिंग बेस है, इसके ये पॉइंट्स हैं दो। मैं आपको नज़दीक करके दिखाता हूँ। ये दो पॉइंट, एक ये और ये जमा वाला है, ये नफ़ी वाला है। आपने जो इस दो मोबाइल की लाइन्स को जो है देखना है। इस मोबाइल की जो लाइन्स हैं वो मैं आपको बताता हूँ। इस रजिस्टर के साथ आ रही है, इसके साथ जो आ रही है, इसका जो है जमा वाला पॉइंट्स जो है वो काम नहीं कर रहा। तो हमने यहाँ से एक वायर लगानी है। वहाँ से वायर लगाने के बाद इस रजिस्टर पे जो है ये बड़ा वाला कैपेसिटर जो है इस पे जो है लगा दें। इस पे लगाने के बाद जो है ये मोबाइल चार्जिंग करने लग जाएगा। तो इस तरीके से जो है हमारा मोबाइल बिल्कुल ठीक चार्जिंग करने लग जाएगा। ये तरीक़ाकार है। तो अब हम आपको इसकी जो वायरिंग है वो सोल्ड करके दिखाते हैं। तो सबसे पहले आप कावी की मदद से इसके जो पॉइंट्स हैं इनको साफ़ करें। साफ़ करने के बाद आप वायर लगा दें तो उसके बाद ये जो है चार्जिंग बिल्कुल ठीक करने लग जाएगा। थैंक यू आज।